Hi guys, I welcome you all to day 11 of Anthropology lecture series. So today we are going to complete topic 1.5, that is definition, introduction of primates and the, you know, evolution of humans from primate fossil species. So let's get started. Already in the day 9 and 10 videos we have done this chapter. So today we are going to conclude whatever is left in this chapter. So the first topic is skeletal changes due to erect posture. Okay, so now just to give you a brief background of what we have done. Yeah, so basically we have read about the definition of primates, right? Then we have studied about the introduction meaning, and also we have studied why we need to study about primates, their locomotive patterns. So all this we have covered. Now a very very important topic from which the questions will be asked, can be asked in this chapter, is what are the changes over the period of time, as you can see in this picture, from being quadrupedal to being fully bipedal. We as in humans have come a long way. So now, how did this happen and what changes, you know, happened in our anatomy, you know, to make this happen, and what else, you know, what were the further changes due to bipedal structure we are going to see here. So the first thing is the changes in the skull. Okay, so for getting an erect posture, you know, there are certain parameters on which we could see ki hamara hum ab quadrupedal se bipedal pe aa gaye, and what were that? First was the foramen magnum position. Now you can see I've put the picture here. This is, you know, the skull of a gorilla and this of a human. You can see this is the foramen position. I've already told you in the last lectures also, foramen magnum is the place at the bottom of your neck where your skull is attached to your spine. So the whole weight of your face or skull comes onto your back directly, right? But in the case of gorillas or other primates, it is not in the position that humans have. Wo thoda sa tilted hota hai. Okay, as we can see it in humans, ye bilkul straight humko dikh raha hai at the bottom of the neck, whereas in gorillas ye thoda sa in tilted position mein, right? Which indicates ki hamara jab ye gorillas hai jo ye बिल्कुल इरेक्ट पॉस्चर इनका नहीं है, बिकॉज इनका थोड़ा सा फोरमन मैग्नम थोड़ा डिफरेंटली प्लेस्ड है. हमारा देखो बिल्कुल एट द सेंटर और नीचे है, इनका बहुत पीछे करके प्लेस्ड है. सो इससे एक और चीज़ समझ आती है, जब हमारा फोरमन मैग्नम जो था ना उसकी पोजीशन चेंज हुई, तो उससे जो हमारे नेक के मसल्स हैं, नेक के मसल्स को इतना सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं रही हमारे फेस को, बिकॉज सारा वेट जो था वो अब डायरेक्टली स्पाइन पर आ रहा था. बट इन द केस ऑफ गोरिल्लाज वो नेक मसल्स इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज वो एडिशनली सपोर्ट करते हैं वेट को. सो दिस इज़ वन डिफरेंस, ओके, कि हमारा फोरमन मैग्नम की पोजीशन क्या है, और हमारे नेक मसल्स अब थोड़े लेस रॉबस्ट हैं, बिकॉज अब उसको ज़रूरत नहीं है हमारा वेट उठाने की, राइट? सो दिस वॉज द फर्स्ट चेंज ड्यू टू इरेक्ट पॉस्चर, हमारा स्कल की पोजीशन, हमारा फोरमन मैग्नम की पोजीशन. द नेक्स्ट इज स्पाइन, वेरी इंपॉर्टेंट. ऑब्वियसली अगर हम देखें, मतलब अगर हम एप्स को लगाएं तो समवॉट लाइक दिस, यू कैन जस्ट इमेजिन देयर स्पाइनल कॉर्ड इज. इफ आई हैव टू ड्रॉ द फुल टू जस्ट मेक यू अंडरस्टैंड बिट इन अ मोर बिट मोर क्लियरली, सो लेट मी जस्ट draw something like a ape type species. Okay, yeah,
यस आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट गाइज टू ड्रॉ अ स्पीशी विच लुक्स सम वॉट लाइक एन एप. ठीक है, नाउ प्लीज डू विद इट. सो यू कैन जस्ट सी द स्पाइन, इट इज़ इन दिस वे, राइट? वेर एज इन ह्यूमन्स इट इज़ लाइक दिस, सम वॉट लाइक दिस, राइट? सो दिस इज़ द डिफरेंस. वी हैव टू डिस्टिंक्ट कर्व, वन इज़ दिस एंड वन इज़ दिस. सो विच ब्रिंग्स द बॉडी सेंटर ऑफ ग्रेविटी डायरेक्टली अबव द फीट. सो ऑब्वियसली द स्पाइन, सी हेयर द स्पाइन इज लाइक दिस, हेयर द स्पाइन इज लाइक दिस. सो दिस वे आर बॉडी वेट गोज डायरेक्टली ऑन टू आर फीट, ड्यू टू विच वी आर एबल टू वॉक प्रॉपरली, लाइक प्रॉपर बाइपीडली, राइट? सो स्पाइनल कॉर्ड में चेंजेस आ गए. दैट वॉज द सेकेंड थिंग. थर्ड थिंग इज द पेल्विस. नाउ पेल्विस इज दिस दिस पार्ट वेयर यू नो आर हमारे जो फीमर, जो हमारे लेग्स होते हैं, दैट इज ऑल्सो अटैच्ड. नाउ प्लीज डू विद इट, थोड़ा सा गंदा बन रहा है. इधर हमारा फीमर बोन, मतलब जो हमारा फीमर है वो जॉइन होता है लेग से. सो यू कैन सी इन द केस ऑफ ह्यूमंस इट इज मच मोर ब्रॉड, राइट? एंड इन द अदर लाइक चिंपैंजी और अदर एप्स इट इज लेसर ब्रॉड, राइट? इन ह्यूमंस इट इज ब्रॉडर एंड इन देम इट इज नॉट ब्रॉड. सो शेप चेंज to support the internal organs, okay? So this way our pelvis is also changed, right? Next is the limbs. Limbs are the arms and the legs, okay? So you can, I've put the pictures purposely. So this topic which we are doing now, I have combined two topics, the comparison between humans and other primates, like any apes, gorillas, whatever is there, you know, this information which I am telling you right now is only which you have to write it. Obviously, you have to write it in different ways. For example, यहाँ पे अभी हम humans की बात कर रहे हैं तो अब सिर्फ आप उसका mention करोगे. लेकिन अगर apes का भी होगा तो obviously जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि इनके केस में ये थोड़ा less broad होता है, हमारा ज़्यादा broad है, या फिर इसमें मैंने आपको बताया उनकी शेप ऐसे होती है, हमारी ऐसे होती है. यू हैव टू मेंशन बोथ ऑफ इट, राइट? सो अकॉर्डिंग इन्फॉर्मेशन इज द सेम, यू हैव टू प्रेजेंट इट इन डिफरेंट वेज, राइट? सो टुडे वी आर गोइंग टू कंप्लीट दिस चैप्टर. एनीथिंग विच वॉज लेफ्ट इज इरेक्ट पॉस्चर से डिफरेंसेज क्या हैं, एंड एप्स या गोरिल्लाज या अदर प्रिमेट्स का ह्यूमन से डिफरेंसेज क्या हैं एनाटॉमिकली. सो मैं वो दोनों टॉपिक्स को कंबाइन करके समझा रही हूँ. सो नाउ हेयर लिम्स की बात हो रही है तो आर्म्स और लेग्स की बात हो रही है. अब आप ह्यूमंस में देखिए, जो लेग्स होती है ना, दे आर रिलेटिवली लॉन्गर देन आर्म्स, राइट? बट इन द केस ऑफ अदर प्रिमेट्स आर्म्स आर लॉन्गर. सी यू सी लेग्स आर शॉर्टर एंड आर्म्स आर लॉन्गर. दिस इज़ बिकॉज उनको क्वाड्रुपिडलिज्म करना है, उनको अपने सारे लिम्स पे वॉक करना है, तो इसकी वजह से उनके आर्म्स भी लंबे होते हैं. एंड ऑल्सो दे आर मोर आर्बोरियल, ठीक है ना? वो आर्बोरियल हैं और ट्रीज़ पे यू नो मूवमेंट के लिए उनके आर्म्स ऐसे होते हैं. सो हमारे लेग्स ज़्यादा लंबे हो गए एज कम्पेयर टू आर आर्म्स, प्रोवाइडिंग द अबिलिटी टू स्ट्राइड विद मिनिमम एनर्जी. अब जब हम बाइपेडल हो गए, सो वी नीड टू वॉक ऑन टू फीट. सो टू वॉक विद मिनिमम एनर्जी, कि हम ज़्यादा एनर्जी भी ना यूज़ कर पाएँ एंड हम इफ़ेक्टिवली वॉक कर पाएँ, इसलिए हमारे आर्म्स सॉरी हमारे लेग्स ज़्यादा लॉन्गर हो गए. नेक्स्ट इज़ योर फीट. सो नाउ इन द लास्ट टॉपिक ऑल्सो आई हैव टोल्ड यू ह्यूमन फीट इज़ लाइक दिस आर्च्ड, वेयर एज अदर यू नो लाइक एप्स इट इज़ लाइक दिस. सो देयर इज़ नो आर्च, राइट? बिकॉज उनका फीट जो है आर्बोरियल भी है, बट ह्यूमंस का जो है आर्च रहता है एंड देर इज़ नॉन अपोजिबल हैलक्स. हैलक्स आई हैव टोल्ड यू द टो, ऑब्वियसली हमारा टो अपोजिबल नहीं है, वेयर इज़ इन द केस ऑफ अदर एप्स इट इज़ अपोजिबल बिकॉज ऑफकोर्स वो आर्बोरियल हैं, तो अगर उनको यू नो ट्रीज पे चलना है तो इट नीड्स टू बी अपोजिबल फॉर मोर नाइस ग्रिप के लिए. सो इन केस ऑफ ह्यूमंस इट इज़ नॉन अपोजिबल एंड इट हैज़ अ आर्च विच प्रोवाइड्स स्टेबिलिटी
एंड वेट बियरिंग एबिलिटी, ठीक है। सो इससे हमको अच्छी स्टेबिलिटी मिलती है वाइल वॉकिंग। तो ये गोरिल्ला का फुट हो गया, यू कैन सी इट्स अपोजिबल एंड इट्स मच लार्जर। दिस इज़ ह्यूमन फीट विच इज़ नॉन अपोजिबल एंड यू कैन सी देयर इज़ एन आर्क ओवर हियर विच इज़ मिसिंग इन द गोरिल्ला का फीट, राइट। सो दिस वॉज द नेक्स्ट वन। सो या दीज वर द एनाटोमिकल चेंजेस जो हम कंबाइन कर सकते हैं, मेजर चेंजेस जो थे। वन वॉज योर ब्रेन, ऑब्वियसली ब्रेन बाद में कॉम्प्लेक्स हुआ। ओके लेट मी जस्ट रिमूव दिस फर्स्ट। द फर्स्ट वील डू इज द स्कल के चेंजेस। ओके स्कल के चेंजेस आगे हमने इसमें फोरामेन मैग्नम का देख लिया एंड नेक मसल्स का देख लिया। सेकेंड चेंज था हमारा लिम्ब्स का, कि हमारे लेग्स ज़्यादा लंबे हो गए। देन वी स्टडीड कि फीट में, फीट एनाटमी में क्या चेंजेस आए। देन वी स्टडीड अबाउट स्पाइन में क्या चेंजेस आए। एंड देन वी स्टडीड अबाउट, वन मोर थिंग वी स्टडीड अबाउट इज फीट लिम्ब्स स्पाइन स्कल। ओके व्हाट डिड वी सी, यस पेल्विस। पेल्विस अपार्ट फ्रॉम दिस आई टोल्ड यू इन द लास्ट चैप्टर ऑल्सो, प्रेजेंस ऑफ अ यू नो लीनिया एस्पेरा इन आर फीमर बोन। ओके यू कैन जस्ट ऐड दिस ऑल्सो, बिकॉज प्रेजेंस ऑफ लीनिया एस्पेरा इन द फीमर बोन विच इज़ ऑन द बैक ऑफ योर थाई हैज़ यू नो शोज कि यू नो यू बिकम बाइपेडल विच इज़ क्लियरली नॉट प्रेजेंट इन अदर प्राइमेट्स। सो दीज सिक्स थिंग्स इफ यू ऐड लीनिया एस्पेरा हेयर ऑल्सो। सो दीज वर द एनाटमिकल चेंजेस ड्यू टू इरेक्ट पॉस्चर डायरेक्टली। ये चेंजेस हैं जो डायरेक्ट एनाटमी में डिफरेंसेस आए। ओके सो नाउ अदर डिफरेंसेस ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ एवोल्यूशन। अब जब हम यू नो इवॉल्व हो रहे थे टू बिकम बाइपेडल और हमने देखा क्लियरली हमारे एनाटमी में कितना सारा चेंज आया, तो इट इज़ नॉट ना कि बस वही चेंज होगा। देर वर अदर चेंजेस विच वर यू नो एक हम बोलते हैं डोमिनो इफेक्ट बोल लो। वाई दिस इज नॉट राइटिंग, जस्ट वेट गाइज। या हम जिसको बोलते हैं डोमिनो इफेक्ट बोल लो, या फिर आप कैस्केडिंग इफेक्ट बोल लो, कि एक के बाद एक चीज़ें होती हैं। अगर इतने सारे चेंजेस यू नो हमारे बॉडी में हुए, तो उसकी वजह से उन्होंने भी तो इफेक्ट डाला होगा ना किसी और चेंजेस पे। सो वो क्या चेंजेस थे ये भी हम देख लेते हैं। सबसे पहला था कम्प्लेक्सिटी ऑफ ब्रेन। ऑफ कोर्स अब यू नो एप्स और ह्यूमंस में क्या डिफरेंस है, यू नो ये भी डिफरेंसेस जब आप एप्स और ह्यूमंस करेंगे ना उसमें आएंगे। इनके ब्रेन का यू नो कैपेसिटी कितना है, ऑलमोस्ट 400 cc। ह्यूमंस का ब्रेन ऑलमोस्ट 1300 cc तक है, ठीक है। सो इट शोज कि हमारा यू नो ब्रेन का साइज एंड यू नो ब्रेन की कैपेसिटी हैज़ ऑलमोस्ट ट्रिपल्ड इन द लास्ट 3 मिलियन ईयर्स, विच शोज वॉट। सी इन द ह्यूमन हिस्ट्री अदर प्रिमेट्स एंड हमारे जो इंसेस्ट्रल यू नो होमो के भी स्पीशीज थे, नॉट होमो बट जो नॉन होमो स्पीशीज थे, उनका ब्रेन इतना बड़ा क्यों नहीं था। उसके रीजंस हैं, यू नो ब्रेन इतना बड़ा नहीं था क्योंकि इट टेक्स अ लॉट ऑफ योर एनर्जी। आपके बॉडी की बहुत ज़्यादा एनर्जी आपके ब्रेन को सस्टेन करने में जाती है, एंड इफ़ यू कैन नॉट यूज़ योर ब्रेन एफिशिएंटली, तो इतनी सारी एनर्जी वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है। सो यू नो दीज एप्स एंड ऑल, इनका जो फेशियल पार्ट था ना, जैसे अगर मैं आपको ड्रॉ करके बताना चाहूँ तो आपको थोड़ा ज़्यादा क्लैरिटी से समझ आएगा। लेट मी जस्ट ड्रॉ इट हियर वंस। यस इफ आई ड्रॉ सम लाइक दिस, इज नॉट वर्किंग टूडे प्रॉपरली। लेट मी ट्राई इट वंस मोर, वॉट इज दिस हैपनिंग। ओके सो लेट मी जस्ट ड्रॉ इट लाइक दिस। ओके लेट मी जस्ट ड्रॉ इट वंस मोर गाइस, बिकॉज दैट इज नॉट लुकिंग वेरी एस्थेटिकली प्रॉपर। ओके सो जस्ट थिंक दैट दिस इज सम ओल्ड, ओके
सो दिस यू कैन कंसिडर एज ह्यूमन स्कल एंड दिस सम एप और लाइक दैट. सो दिस पार्ट, इफ यू डिवाइड द फेस लाइक दिस इन टू पार्ट्स, दिस वुड बी द क्रेनियल पार्ट एंड दिस इज द फेशियल पार्ट, राइट? सेम वे इफ आई डिवाइड दिस ऑल्सो, दिस इज द क्रेनियल पार्ट एंड दिस इज द फेशियल पार्ट, राइट? सो यू कैन सी द फेशियल पार्ट हेयर इज क्लियरली बिगर देन वॉट वी हैव हेयर एंड ब्रेन हेयर इज क्लियरली बिगर देन वॉट वी हैव हेयर. सो इन केस ऑफ एप्स और द अदर प्रिमेट्स, द फेशियल पार्ट वॉज बिगर देन द क्रेनियल पार्ट. इन ह्यूमन्स वेन द क्रेनियल पार्ट बिकेम बिग, इट कॉम्पनसेटेड फॉर द बिगर फेशियल पार्ट. सो ऑब्वियसली इंटेलिजेंस ज़्यादा हो गई, राइट? और ये ब्रेन क्यों डेवलप हुआ? ब्रेन के डेवलप होने के रीजन्स थे, जब हम इरेक्ट हुए, जब हमारे हैंड्स फ्री हुए, वी स्टार्टेड टू मेक, हमने टूल्स बनाना स्टार्ट किया. टूल्स की वजह से हैंड आई कोऑर्डिनेशन हुआ, ठीक है? आपने भागना स्टार्ट किया तो आपको समझ आया कि अगर फॉरेस्ट में तब जैसे ये रहते थे तो बिग बिग हंटर्स हैं, ठीक है, कार्निवोर्स हैं, जो आपको दे विल ईट यू अप, तो उनसे कैसे बचना है. दे स्टार्टेड टू मेक स्ट्रैटेजीज, दे स्टार्टेड टू लर्न न्यू पाथ्स. तो वॉट इट इनडायरेक्टली डिड इज उसने हमारे ब्रेन पे प्रेशर डाला, टू इंक्रीज. सो उस वजह से ब्रेन के ऑसिपिटल, पोस्टीरियर, पेराइटल, ऑल दोज एरियाज डेवलप्ड. ओके, सो अदर डिफरेंसेस में सबसे पहले तो हमारा ब्रेन डेवलप हो गया, विच बिकेम ऑलमोस्ट ट्रिपल बाकियों से. एंड ब्रेन डेवलप होने की वजह से और एवोल्यूशनरी चेंजेस हुए, मोर एवोल्यूशनरी चेंजेस टुक प्लेस. जैसे कि हमारा जो सेंस ऑफ स्मेल था वो रिड्यूस हो गया, वी हैव ऑलरेडी सीन, वाइल सेंस ऑफ टच एंड विजन गॉट इलेबोरेटेड. बिकॉज इफ यू सी, सेंस ऑफ स्मेल जो है उसकी ज़्यादा ज़रूरत उनको होती है जो टेरिस्ट्रियल मतलब जानवर होते हैं, राइट? तो जब हम आर्बोरियल बन गए तो इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रही थी स्मेल की, तो उनके लिए आईज ने कॉम्पनसेट किया, आईज डेवलप हुए, हमारा टच डेवलप हुआ, हमारे ऑल्फैक्टरी सेंसेस रिड्यूस हो गए, राइट? सो उसके नेक्स्ट चेंज, अब ये तो हो गया ब्रेन में क्या चेंजेस हुए. नेक्स्ट वन मोर थिंग, जब इतने सब चेंजेस हुए, ब्रेन पे प्रेशर पड़ा तो लैंग्वेज भी डेवलप हुई, कल्चर भी डेवलप हुआ. सो जो ब्रेन के चेंजेस थे ना, उसने सोसाइटी भी क्रिएट की कहीं ना कहीं, बिकॉज पीपल केम टुगेदर. जब जब उनको लगा कि सर्वाइवल टुगेदर है, तो सोसाइटीज़ बनी, लैंग्वेज बनी, कल्चर बना. सो सो मेनी चेंजेस हैपन ड्यू टू अनाटमी. अब हम ये नहीं कह सकते कि वॉट केम फर्स्ट, ऑल दीज थिंग्स हैपन साइमल्टेनियसली, एंड हम कह सकते कि एक मोज़ेक एवोल्यूशन था, डिफरेंट चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे हुई, राइट? सब कुछ साथ में नहीं हुआ, किसी चीज़ ने किसी चीज़ को ट्रिगर किया, लाइक दैट. नेक्स्ट इज हायोइड बोन. ये बोन हमारे जॉ के नीचे वाले पार्ट में पाई जाती है, ठीक है. दिस इज़ यूनिक टू होमिनिड्स बिकॉज ये ऐसी बोन है जो इट इज़ नॉट सपोर्टेड बाय एनी अदर बोन. इट इज़ जस्ट ऐसे ही सब ये लिगामेंट्स के थ्रू सपोर्ट की गई हुई की जाती है हमारी बॉडी में. और ये बोन का डेवलपमेंट और किसी होमिनिड में ऐसा नहीं है, और इसका बहुत बड़ा रोल है इन आर अबिलिटी टू स्पीक. सो ये बोन का डेवलपमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर ये बोन नहीं होती तो शायद हमारी स्पीच इतनी अच्छी नहीं होती, राइट? नेक्स्ट इज टूल मेकिंग. ऑफ कोर्स आई हैव टोल्ड यू, टूल मेकिंग हुई बाइपेडल होने की वजह से. हम इरेक्ट हुए, हमारे हाथ फ्री हुए चलने, अब हमको चलने के लिए हाथों की जरूरत, करने की जरूरत नहीं थी, तो उससे क्या हुआ, हैंड आई कोऑर्डिनेशन बढ़ा, क्योंकि हम टूल्स बना रहे हैं उसमें हैंड आई कोऑर्डिनेशन चाहिए. और जो थंब है, अपोजेबल थंब, उसका भी ज़्यादा वाइड यूटिलाइजेशन हुआ, राइट? हंटिंग एंड गैदरिंग से हमने ग्रुप्स में रहना स्टार्ट कर दिया. ग्रुप्स में रहने लगे तो कम्युनिकेट करने की जरूरत थी, तो स्पीच डेवलपमेंट हुई, उससे फर्दर ब्रेन की डेवलपमेंट हुई. सो यू आर सीइंग ना, देर इज़ अ कैस्केडिंग इफेक्ट, सब कुछ साथ साथ में हो रहा है. देन देर इज़ वेरी बिग चेंज जो हुआ, दैट इज़ डेंटिशन. बिकॉज अब हमने
हंट करना स्टार्ट किया, गैदर करना स्टार्ट किया. नाउ वी इन्वेंटेड फायर ऑल्सो. एक पॉइंट के बाद हमने फायर भी इन्वेंट कर ली. फायर की वजह से हमने प्रोसेस्ड फूड खाना स्टार्ट कर दिया. ऑल्सो टाइम टू टाइम फूड चेंज होता रहा, बिकॉज क्लाइमेट चेंज होता रहा, हमारे इन्वायरमेंट चेंज होता रहा. ठीक है, तो जैसे पहले हमारे जो इंसेस्टर थे, नॉन ह्यूमन इंसेस्टर, दे वर फ्रूगी वोज. फ्रूगी वोज मीन्स फ्रूट्स खाते थे. ठीक है, फ्रूट से जब उन्होंने मीट टाइप डाइट पे चले गए, तो ऑब्वियसली डेंटिशन में चेंज होना ही था. तो उस वजह से हमने देखा बोथ, हमारे रिडक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ भी हुआ, साइज ऑफ टीथ भी हुआ. क्यों? क्योंकि अब हम प्रोसेस्ड फूड खा रहे थे, तो इतने ज़्यादा ऐसे बड़े बड़े दांतों की ज़रूरत नहीं थी. फॉर एग्जाम्पल, अगर हम अपने पुराने प्रिमिटिव टाइप, प्रोसीमियन टाइप प्रिमेट्स की बात करें, उनका डेंटिशन होता है 2133, यानी कि ऊपर के दांत एक, देखो अगर मैं दांतों को, वेट, अगर मैं लगाऊँ ये हमारा दांत, मतलब स्ट्रक्चर है, और मैं इसको हाफ काट दूँ, तो यहाँ पे दो टाइप, 1 3 और 3, ओके ऐसे, और यहाँ पे भी 2 1 3 3. ये 2 1 3 3 क्या है? बेसिकली 2 इंसीजर्स, 1 के 9, 3 प्री मोलर्स एंड 3 मोलर्स. ओके, सो ये आधा आधा काटा है, तो यानी कि इसको इंटू 2 कर दो, तो ये ऊपर के दांत हो गए, और नीचे इनका 3 1 3 3 था. ऐसे ही नीचे 3 1 3 3 था, यानी कि 3 इंसीजर्स, 1 के 9, 3 प्री मोलर्स एंड 3 मोलर्स, लाइक दैट. सो देख रहे हो ना इनका कितना प्रिमिटिव डेंटिशन है. लेमूर्स का सिमिलरली 2 1 3 3, और नीचे के दांत भी 2 1 3 3, बट ह्यूमंस में 2 1 2 3 होता है, यानी कि 2 इंसीजर्स, 1 के 9, 2 प्रीमोलर्स एंड 3 मोलर्स, राइट? तो अब हमने देखा हमारे इंसीजर्स का साइज कम हो गया, बिकॉज अब हम प्रोसेस्ड फूड खा रहे थे, तो हमें इतना ज़्यादा इतने बड़े बड़े दांतों की जरूरत नहीं थी. नेक्स्ट, एंटागोनिस्टिक डिस्प्ले. इसका क्या मतलब है? थोड़ा डराने के लिए, लाइक इफ़ यू हैव लाइक बिग टीथ, तो ऐसे इट लुक्स लाइक ना कि राक्षस टाइप वाइब आती है, तो कोई जानवर जिसके बड़े बड़े दांत है तो उससे डर लगेगा ना. सो अब हमें उसकी ज़रूरत नहीं थी, तो हमारे कैनाइंस का साइज भी रिड्यूस हो गया. देन प्री मोलर्स. प्री मोलर्स में आपके, जैसे हमारे पुराने एंसेस्टर्स में ना 4 प्रीमोलर्स होते थे, जो फिर बाद में प्रोसीमियंस में 3 हुए, और अब इन इन अब प्रेजेंट डे में दे आर ओनली 2. सो यू आर सीइंग ना कैसे चेंज हो रहा है, बोथ इन साइज एंड एज वेल एज नंबर. एंड मोलर्स अगर हम देखें, तो हम अगर अभी एवोल्यूशन देखें, तो इट इज़ स्टिल गोइंग ऑन इन मोलर्स. फॉर एग्जाम्पल, हमारे अभी 32 टीथ होते हैं, बट वी सी कि जो हमारे लास्ट में दो ही मोलर्स होते हैं, 3 नहीं होते, बिकॉज हमारा जो जॉ है वो फर्दर अब काफ़ी स्मॉल हो चुका है, मतलब रिड्यूस हो रहा है, ठीक है, टाइम के साथ. तो अब हम देखते हैं ना, कभी कभी हमको सर्जिकली रिमूव करना पड़ता है, वी नीड टू सर्जिकली रिमूव कभी कभी, अगर लास्ट टीथ आ जाता है, तो हम उसको विजडम टूथ बोलते हैं, वो पेन करता है बिकॉज देर इज़ नॉट इनफ स्पेस. तो इट इज़ ऑल्सो बिलीव्ड कि इन द कोर्स ऑफ एवोल्यूशन, इन सम मिलियन ईयर्स, वी माइट लूज दैट एज वेल, एंड देर आर वेरी मेनी थिंग्स जो हम शायद लूज करेंगे, बिकॉज एवोल्यूशन इज़ नॉट ओनली अबाउट गेनिंग, इट इज़ ऑल्सो अबाउट लूजिंग वॉट यू हैड इन द कोर्स ऑफ टाइम, राइट? फॉर एग्जाम्पल, देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव लॉस्ट, ओके, एंड देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी आर गेनिंग इन द कोर्स ऑफ एवोल्यूशन, राइट? So this was all about the chapter primates. I hope you have understood this. Please do watch these lectures again, because the next chapter that we are going to start is very important. It carries a lot of weightage in the paper, and if you do not understand the basis of this chapter, you will not be able to make links in the next chapters. So I request you, next chapters are very interesting, and I will try to give you as holistic a picture as possible. इवन राइट नाउ आई एम ट्राइंग टू गिव यू अ होलिस्टिक पिक्चर, ताकि मैं बार बार सेम चीज़ें रिपीट करूँ और आपको लर्न हो पाए. सो थैंक यू गाइज, प्लीज़ डू